जय श्री राधे दोस्तों कैसे हैं आप आज है श्री कृष्ण जन्माष्टमी तो आप सबको जय श्री राधे हैप्पी जन्माष्टमी अभी जो है मैं जा रही हूँ मंदिर मंदिर में कृष्ण भगवान जी के दर्शन करके आते हैं थोड़ा झूला झूला के आते हैं मंदिर में उसके बाद अपने घर की पूजा करेंगे और फिर आपसे मिलते हैं देखते हैं मंदिर में क्या हो रहा है आपको दिखाऊंगी अगर दिखा सके तो आपके साथ शेयर जरूर करूंगी हमारे मसूरी में कैसे मसूरी का मंदिर सजा हुआ है चलो चलते हैं तो अभी आप सुन रहे चिड़ियों की जो आवाज़ है अलग अलग टाइप की आ रही है अभी आ, तो दोस्तों भगवान का मंदिर हो भगवान की मूर्ति हो मतलब इतनी सुंदर और इतना अलौकिक लगती है ना कि कोई उसमें कहीं नहीं वर्णन ही नहीं, नहीं कर सकते भगवान का तो आज भी वैसा ही दृश्य है तो मैं इसी उपलक्ष उपलक्ष्य में आपको मधुराष्टक सुना रही हूँ पसंद आए तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब कर देना अधरम मधुरम वदनम मधुरं नयनं मधुरं हसितं मधुरं हृदयं मधुरं गमनं मधुरं मधु राधिपतेरखिलं मधुरं वचनं मधुरं चरितं मधुरं वसनं मधुरं वलितं मधुरं चलितं मधुरं भ्रमितं मधुरं मधुराधिपतेरखिलं मधुरं वेणुर्मधुरो वेणुर् मधुर पाणिर् पादौ मधुरौ नित्यं मधुरं सङ्ख्यं मधुरं मधुराधिपते रखिलं मधुरं गीतं मधुरं पीतं मधुरं भोक्तं मधुरं सुप् मधुरं रूपं मधुरं तिलकं मधुरं मधुराधिपते प्रकिलं मधुरं करणं मधुरं तरणं मधुरं हरणं मधुरं वमितं मधुरं शमितं मधुरं मधुराधिपते रखिलं मधुरं गुञ्जा मधुरा माला मधुरा मधुरा वीची मधुरा सलिलं मधुरं कमलं मधुरं मधुराधिपतेरखिलं मधुरं गोपी मधुरा लीला मधुरा मधुरं मोक्तं मधुरं दृष्टं मधुरं सृष्टं मधुरं मधुराधिपते रखिलं मधुरं गोपा मधुरा गावो मधुरा यष्टिर् मधुरा सृष्टिर्मधुरा दलितं मधुरं फलितं मधुरं मधुराधिपते रखिला मधुरम दोस्तों श्री कृष्ण के बाल रूप को मधुरता से माधुरतम रूप का वर्णन किया गया है श्री कृष्ण के प्रत्येक अंग गतिविधि एवं क्रियाकलाप मधुर हैं और उनके संयोग से अन्य सजीव और निर्जीव वस्तुएं भी मधुरता को प्राप्त कर लेती हैं प्रभु के परम प्रिय भक्त महाप्रभु श्री वल्लाचार्य जी ने मधुराष्टक की रचना की है उनको भी कोटि कोटि नमन तो दोस्तों यहाँ की पूजा करके हम लोग आ गए हैं घर को अब हम करेंगे घर में भी पूजा क्योंकि मंदिर के दर्शन हम पहले ही करके आ गए हैं शाम को तो अब आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक करना शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना आशा है पसंद आया होगा भगवान के नाम तो सबको पसंद आते ही हैं तो चलिए चलते हैं तो मिलती हूँ अगले ब्लॉग वीडियो में तब तक रखिए अपना ख्याल